पेश है आपके सामने एक बेहद यूनिक और इंटरेस्टिंग फिश जिसका नाम है एनोप्लोसिस एरमेटस। आई नो आप में से बहुत सारे लोग इस फिश को पहली बार देख रहे होंगे। ये फिश दिखती जितनी इंटरेस्टिंग है, इसका कॉमन नेम भी उतना इंटरेस्टिंग है। इस फिश को बोला जाता है ओल्ड वाइफ। जी हाँ, इसका कॉमन नेम ओल्ड वाइफ है। वो इसलिए बिकॉज जब इसे पकड़ा जाता है तब ये अपने तीत को ग्रिंड करती है और इसके इस कैरेक्टर को कंपेयर किया गया ओल्ड वाइफ के स्वभाव के साथ में, इसलिए इसका नाम पड़ा है ओल्ड वाइफ। और इसके बॉडी के पैटर्न्स भी आप देख सकते हैं कितने मस्त है। ये ज़ेब्रा की तरह दिख रहे हैं, इसलिए इसे ज़ेब्रा फिश भी बुलाया जाता है। और इसकी डॉर्सल फिन पर एक स्पाइन होता है जो वेनेमस होता है। तो कैसी लगी आपको ये ज़ेब्रा फिश या ओल्ड वाइफ, ज़रूर बताइए।